राम राम जी सारन। मैं दीपक बागड़ी, पशु चिकित्सा सहायक। आज बात करते हैं जानवरों में सर्दी से बचाने के उपाय। अगर जानवरों को सर्दी हो जाती है, नाक से पानी गिरना स्टार्ट हो जाता है, दासना स्टार्ट कर देते हैं, मतलब छींक आना शुरू हो जाती है, श्वास विभिन्न प्रकार के श्वास रोग हो जाते हैं, तो इस अवस्था में जानवर में कैफ्लोन का इस्तेमाल करें। ये बहुत ही अच्छी आयुर्वेदिक दवाई है, जिसका उपयोग करने से जानवर जल्दी ठीक हो जाता है। इस दवाई का बहुत ही अच्छा असर दिखाई देता है जानवरों पे, जानवर जल्दी ठीक होते हैं। तो गाय भैंस में 40 से 50 ग्राम यूज़ करें। बछड़ा, छोटा बछड़े होते हैं, बछड़ी होती है, तो उसमें 20 से 25 ग्राम यूज़ करें। भेड़ बकरी में 10 से 15 ग्राम यूज़ करें, और कुत्ता सूअर आदि में 2 से 4 ग्राम यूज़ करें। ये जानवर जब तक ठीक नहीं हो जाता गुड़ के साथ मिला करके दें, तो इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, जानवर जल्दी ठीक होगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि अधिक से अधिक पशु पालकों को इसका लाभ मिल सके। धन्यवाद। जय हिंद।